तो कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों आइए, मैंने बनाया है एम्पलीफायर जो 5.1 है, 100% 5.1 है। और जो बोर्ड उसमें जो सर्किट बोर्ड लगाया हुआ है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके पहले मैं ये आगे का फ्रंट का आपको बता देता हूँ। ये उसका टोटल वॉल्यूम है, मास्टर वॉल्यूम है। ये इसका फ्रंट लेफ्ट एंड राइट के लिए है। ये दो लगाए हैं। ये वहाँ ये रियर लेफ्ट और राइट के लिए है। ये सेंटर के लिए है, सेंटर स्पीकर के लिए है। और ये सब वूफर के लिए है। दोस्तों अगर आप एक ही वॉल्यूम, आगे ये भी बता देता हूँ, ये कोशियल इनपुट है, डिजिटल कोशियल इनपुट है। ये ऑप्टिकल इनपुट है, ये दूसरा ऑप्टिकल इनपुट है। ये डीसी पावर इन है। और ये 2.1 चलाने के लिए और 5.1 चलाने के लिए बटन है। और नीचे उसका 4 LED दिया हुआ है। दोस्तों उसमें से आप हेडफोन जैक लगा के आपका सेल फोन आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये उसका अंदर का लुक है। ये उसका मास्टर वॉल्यूम है, जिसमें आप देख सकते हैं 3 पोटेंशियोमीटर मैंने लगाए हैं। और ये सारे आप देख सकते हैं, एक चैनल के लिए सिंगल पोटेंशियोमीटर लगाया है। 3 कॉन्टेक्ट वाला, 6 कॉन्टेक्ट वाला नहीं, सिंगल पोटेंशियोमीटर। ऐसे मैंने 1 2 3 4 5 6 लगाए हैं, इसलिए 5.1 ये हो गया। और दोस्तों ये मैंने स्पेशल बाय किया है, बहुत महंगा आता है दोस्तों, 2000 से ज़्यादा रुपये का ये आता है। ये बहुत बड़ा उसमें चिप्स लगाया हुआ आता है। उस जो पूरा कन्वर्टर है, ये उसके लेफ़्ट और राइट फ्रंट के लिए मैंने RCA पिन लगाया है। ये रियर के लिए IC पिन लगाया है। ये सेंटर के लिए और सब वूफर के लिए IC पिन दिया हुआ है। दोस्तों ये उसका एम्पलीफायर है, जिसमें उसने रेकमेंड किया था 20 5 एम्पियर का लगाने का रेकमेंड किया था। दोस्तों वही उसमें लगाया हुआ है। और दोस्तों उसमें 5 IC लगाया है, TD के 2050 वाला 5 IC उसमें 5 चैनल के लिए इंडिविजुअल 5 IC उसमें लगाया हुआ है, जो आप देख सकते हैं 5 IC उसमें लगाया हुआ है। और ये सब वूफर के लिए उसने स्पेशल ST के 41 सब वूफर के लिए उसमें लगाया हुआ है। ये 2 फ्यूज़ भी उसमें लगाए हुए हैं, जो आप देख सकते हैं। और ये उसका पीछे का मैंने कनेक्शन है, ये 2 है वो सब वूफर के लिए मैंने निकाले हैं यहाँ से। ये ऊपर है 2, ये ऊपर जो 4 दिख रहे हैं, ऊपर 2 ऊपर और 2 नीचे है, वो फ्रंट के लिए है। ये 4 रियर के लिए है। यहाँ पर एक सेंटर के लिए मैंने बनाया है। और ये सब वूफर के लिए है। इस तरह के मैंने उसे बनाया है। दोस्तों तो इस तरह से ये पूरा लुक है। दोस्तों उसमें ये पावर सप्लाई मैंने लगाया है 2200 UF 50 वाट के 3 और 6 कैपेसिटर मैंने लगाए लेकिन दोस्तों ये बहुत कम है। उसके लिए आपको 4700 UF 50 वाट के 2 लगाने हैं, और 2 इस साइड में लगाने हैं, 2 उस साइड में लगाने हैं। मैं बाद में रिप्लेस कर दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब सब वूफर का लोड पड़ता है तो ये थोड़ा पावर डाउन हो जाता है। ऐसे ये DC 30 वाट दिखाता है, लेकिन जब पावर अप जाता है तो ये 24-25 वाट हो जाता है। और उसमें ये 20 5 एम्पीयर का ट्रांसफार्मर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये फैन लगाया हुआ है दोस्तों। और उसके दोस्तों मैंने उसमें ये DC का जो है पूरा इसके नीचे लगा दिया है, जो चार्जर आता है उसके साथ में, वही चार्जर से मैंने यहाँ निकाल के यहाँ उसके लिए मैंने ये यहाँ सेपरेट लगा दिया है, जिससे मैं आगे से उसको कनेक्ट कर सकूँ। मुझे अंदर से नहीं लगाना था, इसलिए मैंने बाहर ही उसका वायर छोड़ दिया है और अंदर से उसका कनेक्शन ले लिया है। ये इसके नीचे से आप देख सकते हैं। तो इस तरह से ये पूरा
बनाया है दोस्तों। और दोस्तों एक बात उसमें ये है कि ये 5.1 है, उसमें बास ट्रबल नहीं आता, सिर्फ उसका ओरिजिनल जो साउंड 5.1 में आता है स्पेशली मूवी के लिए होता है, सॉन्ग के लिए होता है, वीडियो सॉन्ग के लिए होता है। तो उसका आवाज़ काफ़ी हैवी आवाज़ होता है, तो उसमें स्पीकर बहुत अच्छे चाहिए दोस्तों। रेगुलर स्पीकर पे बहुत ही अच्छा नहीं बजेगा। अगर ट्विटर मिड रेंज और ऊपर वाला है तो बहुत ही अच्छा साउंड देने वाला है। तो दोस्तों मैं उसका साउंड भी आपको सुना के बता देता हूँ कि उसका साउंड कैसा है। मैं उसका साउंड चालू करके आपको सुनाता हूँ। तो अभी दोस्तों मैंने उसको ऑन कर दिया है। स्लाइड हमिंग आता है लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। तो अभी ये साउंड ऑन किया, देखो कोई भी आवाज़ नहीं है उसके अंदर। तो अभी ये मैं पहले ये उसको चालू करूँगा। देखो ये फ्रंट लेफ्ट चालू हुआ ये। अभी उसके बाद में ये दूसरा देखो, ये दूसरा वाला फ्रंट राइट चालू हुआ। बराबर है। अभी ये रियर लेफ्ट चालू होगा। ये ऊपर है देखो, ये चालू हुआ। अभी ये रियर राइट चालू होगा। अभी ये बीच में वो सेंटर स्पीकर चालू होगा। अभी ये सब ऊपर चालू होगा। ये सब ऊपर चालू होगा। तो उस तरह से ये पूरा कंट्रोल है दोस्तों। अब ये सब ऊपर मैंने बंद कर दिया तो कोई आवाज़ नहीं है, देख लो आप। फिर से मुझे चालू करना है तो सबको मुझे खोलना पड़ेगा। अगर ये 5 नहीं लगाते और ये भी कुछ भी नहीं लगाते, सिर्फ ओनली 1 मास्टर वॉल्यूम लगाते हैं तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों। बहुत अच्छा काम करता है। मैंने एक और बनाया हुआ है, वो उसके बाद के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा, जिसमें मैंने सिर्फ एक वॉल्यूम बनाया है और एक लकड़े के ऊपर मैंने सेट किया, लकड़े के एक पीस पर मैंने सेट किया, एक कैबिनेट में सेट किया, इसलिए थोड़ा हमिंग जैसा है थोड़ा सा, लेकिन निकाल दूंगा उसको मैं। तो अभी देखो ये मैं सब वॉल्यूम को, ये वॉल्यूम मैंने मास्टर कंट्रोल उसका बंद कर दिया, तो सारे वॉल्यूम को मैंने खोल दिया। फ्रंट लेफ्ट फ्रंट राइट खोल दिया, ये रियर लेफ्ट खोल दिया, रियर राइट खोल दिया, ये मैंने सेंटर भी खोल दिया और ये मैंने बेस भी खोल दिया। अब ये मास्टर कंट्रोल से सारा होगा।
तरह से ये 5.1 आवाज़ बजता है दोस्तों। ये दबा देते हैं तो 2.1 हो जाएगा, भी 2.1 में बजेगा। इसे दबाएंगे तो 5.1 हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से ये पूरा वीडियो था दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अच्छा लगे तो कुछ कमेंट करना। दूसरा मेरे पास मैंने ऐसा ही बनाया है, उसका वीडियो मैं बाद में डाल दूंगा।